Good morning, students. Once again, I welcome you in AVM online classes. Well, today we are going to do the poem The Voice of the Rain by Walt Whitman. And what a great coincidence today that it's raining outside when I'm recording this poem's video for you. And the natural things really pleases us. The poet has mentioned here the voice of the rain, as the name suggests that the poet is going to talk about the rain. And not only about the rain, ki how does it respond? When poet asks some questions, and it was very surprising that the rain answered it. And in very simple words, here in this poem, The Voice of the Rain, the poet has done the personification of the rain, the poetic device personification that has been used. No doubt, otherwise all we know it very well, that when non-living things or such kind of things, they never speaks. But it is the power of poetry, it is the power of poet or authors, that they even can make non-living things speak or sing. And the same thing has been done by Walt Whitman here in this poem. When he asks, who are you? And the poem, the rain, which claims that she is the poem of this earth, she starts answering. Well, we start reading of this poem, The Voice of the Rain. And who art thou, said I to the soft falling shower. Or pehli line jahan poet start karta hai, poet jo hai wo question puchta hai kisse, soft falling shower se. Shower jo halki fulki jo bochharein pad rahi hain unse jo hai janna chahta hai. Aur soft falling kyon kaha gaya hai ki inka jo hai ek soothing effect hota hai. That's why the soft falling shower has been used. Who are you? Kaun hai aap? Kaun ho tum? Which, strange to tell, give me an answer as here translated. और पोइट कहता है कि जो बताते हुए भी बड़ा अजीब सा लगते, बड़ी स्ट्रेंज सी बात है कि मुझे आंसर मिला, इसने मुझे आंसर दिया. कि मैंने आगे वो सारी चीज़ें ट्रांसलेट की हुई हैं कि किस तरह से मुझे इस रेन ने क्या आंसर दिया. आई एम द पोएम ऑफ अर्थ, सेड द वॉइस ऑफ द रेन. और वो जो रेन की वॉइस है, जो बारिश है, उसकी आवाज़ जो है, वो पोइट को बताती है, आई एम द पोएम ऑफ अर्थ, कि मैं इस अर्थ की पोएम हूँ, कविता हूँ. और उसने ऐसा क्यों कहा, क्यों अपने आप को पोएम ऑफ अर्थ कहा? पोएम, इट आल्सो हैज सूदिंग इफेक्ट. कि जिस समय भी हम कोई पोइट्री वगैरह सुनते हैं और चीज़ें सुनते हैं, तो दैट प्रोवाइड्स अस अ चार्मिंग इफेक्ट, अ फीलिंग ऑफ जॉय, happiness. It has the capability to change our mood, and same kind of power is there in the rain. कि आप इस चीज़ को खुद imagine कर सकते हैं कि nowadays what kind of hot weather is there, and when all we are sweating and we are very irritating with the hotness, then only the rain that soothes us, that provides us the comfort and joy. So that's why the voice of the rain claims that she is the poem of earth. Eternal, I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. Eternal, everlasting, forever, the thing that has no end. So rain aage batati ki eternal I rise impalpable
आउट ऑफ द लैंड, कि लगातार कंटिन्यूअसली मैं राइज करती हूँ। इम्पॉलेबल यानी कि वो चीज़ जिसको टच ना किया जा सके, तो यानी कि जिस तरह से जो वाटर है और जिस समय वो इवेपरेट होता रहता है, यानी कि नीचे से लैंड से जो है ऊपर की तरफ इवेपरेट होता है, तो उसे कोई टच करना या उसको देख पाना दैट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर अस। तो रेन कहती है कि मैं कंटिन्यूसली जो है लैंड से ऊपर राइज करती रहती हूँ, एंड द बॉटमलेस सी, और इसके अलावा बॉटमलेस सी से भी, क्योंकि वहाँ भी जो है सी ग्रेटेस्ट सोर्स ऑफ वाटर, लार्जेस्ट सोर्स ऑफ वाटर ऑन दिस अर्थ, तो वहाँ से भी जो इवेपरेशन की प्रोसेस है दैट कंटिन्यूज एवरी टाइम। अपवर्ड टू हेवन वेंस बेजली फॉर्म्ड ऑल टूगेदर चेंज्ड एंड येट द सेम, और वहाँ से वो कहाँ राइज करती है, अपवर्ड टू हेवन, कि ऊपर हेवन की तरफ जो है वो राइज करती है, ऊपर आसमान की तरफ जो है वो चली जाती है। वेंस वेजली फॉर्म्ड, और वहाँ जाकर के वो किस तरह से, यानी कि जो धुंधली सी चीज़ होती है, जो बहुत क्लियर सी चीज़ ना हो, इस तरह की चीज़ जो है वो वहाँ फॉर्म्ड करती है। ऑल टुगेदर चेंज्ड एंड येट द सेम, ऑल टुगेदर चेंज्ड, नो डाउट कि दैट फॉर्म ऑफ इट चेंजेस कंटिन्यूसली, लेकिन उसके बावजूद भी ये बिल्कुल वही रहती है, सेम रहती है। और यहाँ देखिए ये जो लाइन दी गई है, अगर हम इसकी बात करें साइंटिफिकली, आप बात कीजिए कि जिस तरह से जो वाटर है नीचे वो लिक्विड की फॉर्म में है, इवेपरेशन हो रहा है, वो गैसियस फॉर्म में हो जाता है, ऊपर जाके थोड़ा सा डेंस होकर के, और वो जिस तरह से जो है मॉइस्चर या क्लाउड्स वगैरह की उस फॉर्मेशंस में आ जाता है, लेकिन उसके बावजूद उसका जो बेसिक नेचर है जो वाटर का, वो एज इट इज़ रहता है, वो वही है। भले ही उसका जो फॉर्म है, जो दिखने वाला हिस्सा है, वो चेंज हो गया हो, लेकिन उसकी जो रियल नेचर है, जो रियल चीज़ है, जिस चीज़ से वो बनी हुई है, दैट रिमेन्स द सेम, देयर इज नो चेंज इन इट, एंड इट हैज़ बीन टोल्ड बाय द पोइट। आई डिसेंट टू लिव द डॉट्स एटोमीज डस्ट लेयर्स ऑफ द ग्लोब, और उसके बाद जो है रेन बताती है कि आई डिसेंड टू लिव द ड्रॉट्स, आई डिसेंड, आई कम डाउन, कि मैं नीचे आती हूँ, नीचे उतरती हूँ, किसके लिए, टू लिव, लिव करना, टू वॉश और टू बेथ, कि चीज़ों को धो देना, नहला देना, किस चीज़ को, ड्रॉट्स, जो सूखा पड़ता है उसको ख़त्म कर देती है। एटमीज डस्ट लेयर्स ऑफ द ग्लोब, इसके अलावा एटमीज जो चीज़ें, छोटे छोटे जो पार्टिकल्स हैं या जो डस्ट लेयर्स वगैरह जो हैं जमा हो जाती हैं इस ग्लोब में, इस वर्ल्ड के अंदर, उन सारी चीज़ों को, देखिए वो जो डस्ट है वो चाहे आपके पेड़ों के ऊपर हो, किसी भी चीज़ के ऊपर हो, आपके एनवायरनमेंट में हो, इवन इन द एटमॉस्फेयर, दैट हैज़ बीन वॉश्ड अवे बाय द रेन, कि उन सारी चीज़ों को धो करके वो साफ़ कर देती है, नहला करके साफ़ कर देती है। क्योंकि हम देखते हैं कि अक्सर जिस तरह से हमें स्काई जो है जर्नली दिखाई देता है, और एक आप जस्ट आफ्टर रेन देखिए कि वॉट काइंड ऑफ क्लियरिटी डू वी सी इन द स्काई एज वेल एज इन द एटमॉस्फेयर। तो ये अपना रोल बताती है कि मैं इस तरह का रोल प्ले करती हूँ जिस समय नीचे डिसेंड करती हूँ। एंड ऑल दैट इन दैम विदाउट मी वर सीड्स ओनली लेटेंट अनबॉर्न, और उसके बाद जो अगला काम है, एंड ऑल दैट इन दैम विदाउट मी वर सीड्स ओनली लेटेंट अनबॉर्न, कि उसके बाद यानी कि जो मेरे बिना, यानी कि मेरी एब्सेंस में सिर्फ जो क्या थे, बीज थे, लेटेंट हिडन, छुपे हुए। तो यानी कि हम बीजों का क्या करते हैं, कि नीचे मिट्टी के नीचे जो है उनको दबा दिया जाता है, उनको बो दिया जाता है। तो कहती है अगर मैं ना हूं तो वो सिर्फ छुपे हुए बीज हैं, केवल मात्र अनबॉर्न, बिना पैदा हुए, यानी कि उनमें से कोई पौधा जो है वो पनपना शुरू नहीं हुआ है, यानी उन्हें भी जो है ये पौधों का रूप देती है, लाइफ प्रोवाइड करती है। एंड फॉर एवर बाई डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ऑन ऑरिजन, और कहती है फॉर एवर, ऐसा नहीं है कि कभी कभार, फॉर एवर, एवरी टाइम, डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ऑन ऑरिजन, और मैं अपने ही ऑरिजन को लाइफ प्रोवाइड करती हूँ, यानी कि जहाँ से बारिश का ऑरिजिन हुआ है, अभी ऊपर बताया गया था आपको कि लैंड से, सी से,
तो जहाँ से इसका ओरिजिन होता है वापस उसी को जो है ऊपर गिर करके नीचे उधर करके वापस दूसरी फॉर्म में उनको लाइफ प्रोवाइड करती है। यानी कि अगर हम लैंड की बात करें तो जो भी वेजिटेशंस हैं, जो ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, वॉट एवर काइंड ऑफ क्रीचर इज देयर ऑन दिस अर्थ ऑन दिस लैंड दैट इज बींग सपोर्टेड बाय द रेन, कि उसके सर्वाइवल के लिए रेन जो है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, तो उसको लाइफ प्रोवाइड करती है अपनी ओरिजिन को ही, एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट, और सारी चीज़ों को अपने एटमॉस्फेयर को, एनवायरनमेंट को पूरी तरह से प्योर करना, ब्यूटिफाई करना, इट टोटली वॉशिज इट। तो उसके बाद जो पौधों में भी जो चमक नज़र आती है, जो पौधों की जो ग्रोथ होती है, दैट ब्यूटिफाइज द नेचर। तो इट इज़ द रोल प्लेड बाय द रेन फॉर सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट वॉन्डरिंग रेकॉन्ड और अनरेकॉन्ड ड्यूली विद लव रिटर्न्स। और देखिए ये जो लास्ट की दो लाइनें हैं, इन लाइनों को पोइट ने जो है ब्रैकेट्स में रखा हुआ है, और इसका रीज़न ये है कि एक तो ये जो दो लाइनें हैं, इट्स नॉट द वॉइस ऑफ द रेन, कि ये रेन की वॉइस नहीं है, ये रेन का रिप्लाई नहीं है, इट्स अ पार्ट ऑफ पोइट्स ऑन थिंकिंग हिज ऑन वर्ड्स। क्योंकि यहाँ जिस तरह से जो काम रेन प्ले कर रही है, जो उसका रोल है, पोइट को ऐसा लगता है कि बिल्कुल ऐसा ही रोल जो सॉन्ग है वो भी प्ले करता है। यानी कि इसकी जो इशूइंग प्लेस होती है, जो बर्थ प्लेस है जहाँ से कोई भी सॉन्ग ओरिजिन होता है, वो अपने पर्पज़ को फुलफिल करने के बाद, यहाँ वहाँ सारी जगह घूमने के बाद, रेकंड और अनरेकंड की बात की गई है, यानी कि जिस चीज़ को दूसरे लोगों के द्वारा नोटिस किया गया हो या ना किया गया हो, लेकिन ये वापस लव के साथ रिटर्न करता है। यानी कि वहाँ तक जो इसका क्रिएटर है, जो गाने वाला है, जिसने लिखा है, उस तक जो है वो प्रसिद्धि और लोगों का प्यार लेकर के आता है। तो बिल्कुल ऐसा ही कुछ ये जो है रेन, वो भी अपने ओरिजिन प्लेस के लिए जहाँ से उसका जन्म हुआ है वो कर रही है। और इनडायरेक्ट वे में कहें तो यहाँ एक तरह से जो है रेन की साइकिल को भी डिस्क्राइब किया गया है कि हाउ डज इट ओरिजिन फ्रॉम लैंड एंड राइज टू हेवन स्काई एंड देन केम बैक टू द लैंड। तो इट्स अ वेरी ब्यूटिफुल पोएम बाय दिस पोइट वॉल्ट व्हिटमैन, एंड हाउ दिस रेन आंसर्स एंड हाउ इट क्लेम्स हरसेल्फ टू बी अ पोएम ऑफ द अर्थ। और पोएम का वो मैंने आपको बता ही दिया है कि पोएम जो है द वे इट प्रोवाइड्स चार्म एंड जॉयफुलनेस टू द लिसनर्स इन द सेम वे द रेन प्लेज इट्स रोल। तो इसमें जो आपका डोमिनेटिंग लिटरेरी डिवाइस है, पोएटिक डिवाइस है, दैट इज पर्सनिफिकेशन, ये है। इसके अलावा सॉफ्ट फॉलिंग शावर का भी मैंने आपको एक्सप्लेनेशन दे दिया है कि सॉफ्ट फॉलिंग शावर क्यों कहा गया है, क्योंकि इट हैज ए सूदिंग इफेक्ट। इसके बाद भी आपका आगे सारी चीज़ें यहीं चल रही हैं, और कोई ऐसी चीज़ नहीं बची हुई है जो आपको अलग से बताई जाए। आप आगे आ जाइए क्वेश्चन आंसर्स पर। दो वॉइसेस की बात की गई है पोएम में, एक पोइट की है, दूसरी रेन की है। फ्रेज स्ट्रेंज टू टेल मीन, स्ट्रेंज टू टेल कि जनरली रेन और सच काइंड ऑफ नॉन लिविंग थिंग डजेंट रिस्पॉन्ड, बट हेयर इट्स द पावर ऑफ पोइट कि दैट इट टेल्स, इट स्पीक्स टू द पोइट। पैरेलल ड्रॉन बिटवीन रेन एंड म्यूजिक, वो लिख लेंगे आप। साइक्लिक मूवमेंट, इवेपरेशन, कंडेंसेशन, रेन, लास्ट टू लाइन्स ब्रैकेट में क्यों पुट की गई हैं, दैट हैज ऑल्सो बीन टोल्ड टू यू। पेयर्स ऑफ ऑपोजिट्स फाउंड इन द पोएम, कि जो इस पोएम में आपको जो ऑपोजिट्स नजर आए उनका जो है आप पेयर बनाएंगे, ठीक है। जैसे राइज डिसेंड की बात की गई है, डे नाइट की बात की गई है, रेकंड अनरेकंड की बात की गई है, इस तरह से आपको कोई और वर्ड मिलते हैं तो आप उनका भी बना लें। दैट्स ऑल, ये आपकी पोएम से रिलेटेड है, नथिंग एल्स इज देयर इन दिस पोएम। सो हैव यू अंडरस्टूड इट, एंड थैंक्स, हैव अ नाइस टाइम, एंजॉय योरसेल्फ टिल द नेक्स्ट लेक्चर, सी यू अगेन वेरी सून। Okay, thank you.